हेलो गाइस, स्वागत है इस मेरे नए चैनल में। क्या आपका भी इनफिनिक्स सेट में साउंड प्रॉब्लम है? अगर है तो आज मैं सिखाने वाला हूँ कि कैसे ठीक करना है इनफिनिक्स सेट में ब्लूम को कैसे ठीक करना है। वीडियो को लास्ट तक देखना। ठीक है। सबसे पहले जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद इधर देखा एक सेटिंग में ऑप्शन देखा स्पेशल फंक्शन का। स्पेशल फंक्शन में जाने के बाद इधर देखा स्टेबिलिटी, इसमें टच करना है। इसमें जाने के बाद नीचे स्क्रॉल कर करके इधर देखा आपको ऑडियो एडजस्टमेंट, इसमें टच करना है। इसमें टच करने के बाद आएगा मोनो ऑडियो। मोनो ऑडियो में टच करके ऑप्शन ऑन करना है, फिर आपका साउंड प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा।